उर्दू टीचर के मोजत अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे गीत के हवाले से। गीत हिंदी जबान का लफ्ज़ है और तस्कीर तानीस के हवाले से ये लफ्ज़ मुजक्कर है उर्दू की मुख्तलिफ लगत में गीत के माने मिलते हैं। मिसाल के तौर पर किसी ने इसका मतलब राग और नगमा बताया तो किसी ने इसे सरूद कहा लेकिन इन तमाम मफाहिम के अलावा गीत से दूसरे मतलब व मफाहिम भी मिलते हैं मसलन तारीफ करना वो चीज जो गाई जाए उल उलत में गीत को यूं बयां किया गया है गीत से मुराद गाना राग नगमा सरूद वो चीज जो गाई जाए तारीफ करना वगैरह गीत गाने की चीज को कहते हैं इसका मौसीक से गहरा तालुक है इसलिए गीत में सुर ताल को बुनियादी अहमियत हासिल है इसलाह में गीत वो शेर है जिसमे एक औरत मर्द को मुखातिब करके इजहार मोहब्बत करती है गीत में जज्बात एहसास खसूसा हिजर और फिराक की कैफियत बड़े वालिहाना अंदाज में बया की जाती है बास गीतों में मोहब्बत का इजहार मर्द की तरफ से भी होता है मगर गीत का बुनियादी मिजाज यही है कि वो मोहब्बत में मुबतला एक औरत के दिल की पुकार है उर्दू गीत की बुनियाद हिंदी गीत पर है लिहाजा इसकी फॉम और जबानो बयान पर हिंदी गीतों का गहरा असर है उर्दू गीत में भी हिंदी के अल्फाज खालिश हिंदुस्तान तलमीहात और मकामी मौसमों दरख्तों और फलों वगैरह के नाम बकसरत इस्तेमाल होते हैं गीत का लहजा धीमा और अल्फाज नरम और सुबक होते हैं गीत का मजमू मिजाज निस्वानी और मकामी है गीत की कोई खास हैयत मुकर नहीं है